والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم مولايا صلى وسلم دائما ابدا على حبيبك من دانت به الصلاه موزه سامعين الكرام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ارشاد باری تعالی ہے نگاہیں اس کا ادراک نہیں کر سکتی اور وہ نگاہوں کا ادراک کر سکتا ہے اور وہ بڑا باریک بھی باخبر ہے لا تدرک الابصار نگاہیں اس کا ادراک نہیں کر سکتی قرآن کریم میں ایک جگہ بیان فرمایا گیا ہے کہ جب تم ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے تو تم کچھ نہیں جانتے لا تعلمون شیئا کچھ نہیں جانتے جعل لکم السمع والابصار اللہ جل شانہ نے تمہیں سمع و بصر عطا فرمائے والافہدہ اور دل عطا فرمائے لعلکم تشکرون تاکہ تم شکر ادا کر سکو تو جو انسان کی ضروریات ہیں اس کا حصہ یا تعلق دار دنیا سے ہو یا حصے ایمانیات کے پہلوؤں سے ہو جہاں انسان نے جاننا ہے اور اس دنیا میں اللہ کریم نے ہر شے سبب سے رکھی اب جاننے کے لیے جو اسباب اللہ کریم نے انسان کو وجودی طور پر عطا فرمائے ہیں وہ پہلا حصہ آتا ہے سمع و بصر کا کہ وہ دیکھتا ہے دیکھ کر اپنی فراست یا اپنا جو شعور ہے اسے بروئے کار لاتا ہے اور چیز کو سمجھتا ہے کسی نتیجے پر پہنچتا ہے اسی طور کسی شے یا کسی آواز کو سنتا ہے سن کر اپنے شعور میں اسے ایک اندازہ کرتا ہے اور اس سے متعلق اپنی ایک رائے قائم کرتا ہے تیسرا جو ذریعہ ہے افہدہ قلب کا یہ پیدائشی طور پر ہر ایک کو اللہ نے عطا فرمایا چونکہ یہ وہ بنیاد ہے جو مقصد تخلیق سے نہ صرف آگاہ کرتی ہے اس کے حصول کا انسانی وجود میں ایک ذریعہ اور بنیاد بھی ہے یہ جو ظاہری سمع و بصر کے حصے ہیں یہ ہر ایک کے پاس اور ہر ایک کے استعمال میں جو جسمانی معذوری یا وارضات ہیں اس کے علاوہ اللہ نے عطا فرمایا ضروریاتِ زندگی کو جاننا ان کی تکمیل اس سارے مراحل میں یہ ان کو بروئے کار لاتا ہے یہ جو تیسرا حصہ شناسائی کا اللہ کریم نے بیان فرمایا ہے افہدہ یہ بنیادی طور پر ایک اگر عنصر کہیں تو موجود ہے لیکن اس کی حیات کا انحصار نور ایمان پر چونکہ یہ افہدہ کا مقام اگر نہ ہو تو انسان عبادت کے لائق نہیں ہو سکتا وہ صحیح اور غلط کی پہچان جو دین اسلام بیان فرما رہا ہے اس کی باریکیوں کو نہیں سمجھ سکتا تو یہاں اللہ کریم نے جو ارشاد فرمایا ہے ظاہری حصوں کے حوالے سے مثال فرمائی ہے کہ لا تدرک الابصار چونکہ انسان فوراً کسی شے کو سمجھنے اور دیکھنے کے لیے اس طرف نگاہ اٹھاتا ہے تو اللہ کی وہ ذات ہے کہ اس کا ادراک نگاہ نہیں کر سکتی اللہ کریم نے نگاہ میں یا نظر میں یہ قوت ہی نہیں رکھی کہ اس جہان فانی میں وہ دیدار باری تعالیٰ حاصل کر سکے
फिर फरमाया वह हुआ युद्रिकुल अबसार, और वो निगाहों का इदराक कर सकता है। अब जब हम नज़र पर या निगाह पर बहस करेंगे तो इसकी बारीकी पर जब बात आएगी तो नज़र जो बीना है, जो देख सकता है, वो इस बात को बड़ा आसानी से समझेगा कि नज़र तो है तो नज़र आ रहा है, लेकिन जिसके पास ये नज़र है वो ख़ुद नज़र को भी नहीं देख सकता। ज़राए देखेगा, आँख देखेगा, उसके खुलिये देखेगा, बारीकी में चले जाएं तो खून चलता नज़र आएगा, मज़ीद बारीकी में चलते जाएं तो हत्ता के आज तक की जो दरियाफ्त है सेल्स नज़र आएंगे। लेकिन वो शय जो नतीजे में इस आँख के नतीजे में हासिल हो रही है यानी नज़र, वो आप नहीं देख सकेंगे। उस पर बात कर सकते हैं, उसके देखने, उसकी तेज़ी, उसकी कमज़ोरी पर बात कर सकते हैं, लेकिन नज़र बजाय ख़ुद आप उसे नहीं देख सकते। वो ऐसा शान वाला है, वह हुआ युद्रिकुल अबसार, वो निगाहों का इदराक कर सकता है। ये जो निगाह हमें अता फरमाई, जिसे हम देख रहे हैं, और ये जो देखने का अमल है, इस अमल की बारीकी को हम नहीं देख सकते कि हम कहें कि हाँ मैंने निगाह देखी है। नहीं, ज़रिया देख सकते हैं, निगाह नहीं देख सकते। शय देख सकते हैं, उससे नतीजा अख़ज़ कर सकते हैं, लेकिन ये जो देखने की कुव्वत है, इस कुव्वत को आप नहीं देख सकते। लेकिन वो ऐसी शान वाला है कि ये कुव्वत भी उससे बईद नहीं है। वह युद्रिकुल अबसार, वो निगाहों का इदराक कर सकता है। फिर इस देखने को और इस देखने का जो इस्तेमाल है, सिर्फ यहाँ तक बात नहीं आती। अल्लाह करीम ने हर इंसान को एक इस्तेदाद अता फरमाई है, और इस इस्तेदाद में फ़र्क है, और ये इस्तेदाद सिर्फ एक नहीं है, ज़हनी तौर पर हो सकती है यानी शऊरी तौर पर हो सकती है, वजूदी तौर पर हो सकती है, कुव्वत ताकतवर मंद होना या कमज़ोर होना, इसी तरह दुनिया में हैसियत पे मुताबिक हो सकती है। दुनिया में हर एक पैदा हो रहा है, लेकिन एक फ़कीर के घर जो पैदा हो रहा है उसके गिरदो पेश के हालात क्या हैं, और एक महल में जो पैदा हो रहा है उसके गिरदो पेश हालात जो हैं वो क्या हैं, कितना फ़र्क है। ना उस गरीब की झोंपड़ी में पैदा होने वाला का अख्तियार था कि वो उस इख्तियार को बुरे कार ला कर वहाँ पैदा हुआ, बाने ही न ये अख्तियार महल में पैदा होने वाला जो बच्चा है उसके पास था कि वो अपने आप को महल में जाकर पैदा करता, उसकी अपनी तकसीम है। इस सारी तकसीम में एक बात जो मकसद तख्लीक है, इस दुनिया में आने का मकसद, इस तख्लीक में और इस्तेदाद के फ़र्क के बावजूद वो एक हिस्सा कायम रहता है। अगर कोई कमज़ोर है, उसे कोई ज़रूरत है, हाजतमंद है, तो हाजत रवा अल्लाह की ज़ात। अगर कोई ताकतवर है, ताकत का घमंड है, तो उसने भी अल्लाह के हुज़ूर एक दिन हिसाब देना है उस ताकत का, क्योंकि हर एक के पास जो कुछ है उसका ज़ाती नहीं है, हर शय ज़ात बारी ताला की है। तो वो इतना बारीक भी हैं कि जो उसने तुम्हें अता फरमाया, जिससे तुम इस्तफादा हासिल कर रहे हो लेकिन उसका आता नहीं कर सकते, वो उसे भी देख रहा है। फिर इस देखने पर जो हम बात कर रहे थे कि ये ज़रिया है अपनी ज़रूरत के पूरे करने का। अब ये ज़रूरियात दुनियावी हैं, दीनी हैं, अल्लाह करीम ने ज़रा अता फरमाया। वो जो तीसरा हिस्सा अफ़ेदा का अल्लाह करीम ने बयान फरमाया, जब वहाँ हरकत नहीं आती, जब वहाँ जान नहीं आती,
तो ये ज़ाहरी हिस्से सही सलामत भी हों और हक़ की पहचान को न पहुंच पाए तो कुरान करीम बीना ने नाबीना बयान फरमाता है कि ये देख नहीं सकते, अंधे हैं। ये नहीं फरमाया कि सुन सकते हैं, फरमाया ये बहरे हैं। हयात इंसानी रवा दवा है पूरे वजूद में, जो एक दिल का निज़ाम है वो खून पहुंचा रहा है, वजूद चल रहा है, लेकिन बेईमानी के हाल को कुरान करीम ने जिंदा लाश बयान फरमाया, चलती फिरती लाश है। तो हयात हकीकी जो है वो नूर ईमान से है और ये ज़राए अल्लाह करीम ने अता फरमाए। फिर एक शय देखने पर हमने बहस की, इस देखने में इतनी बारीकी है कि ये साथ कैफियत का भी दखल है। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मस्जिद नबी में आमद है लोगों की, तो आपने मफ़हूम आली अर्ज़ करता हूँ, तो आपने कुछ इस तरह का बयान अल्फाज बयान फरमाए कि लोग आँखों में जना लिए फिरते थे। तो एक साहब ने अर्ज़ की कि हजरत क्या अभी वही का नज़ूल है? क्या नहीं, उसका इनकता हो गया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस था, आप तो खातमुन नबीयीन, उसके बाद वैसे। तो उसने कहा कि सरे राह मेरी नज़र से एक बेहयाई की कैफियत यानी कहीं नज़र पड़ी तो उसी सोच में चल पड़ी। अब नज़र सिर्फ देखना है, वो जो नज़र पड़ी और उस नज़र पड़ने पर तौबा नहीं की, उसी निगाह को लेकर मस्जिद नबी में दाखिल हुए और हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जो इरशाद फरमाया, अब उस निगाह में वो कैफियत शामिल हो गई जैसी वो इस्तेमाल, एक तो है ना देखना, मज़ीद बारीकी कि वो कैफियत जिस हाल से देखा वो कैफियत भी उस नज़र के साथ जुड़ गई और ईमान की बुलंदी देखें कि अल्लाह करीम ने साहिब ईमान की कैफियत को वो दर्जा पहुंचाया कि न सिर्फ इस नज़र को बल्कि उस नज़र की कैफियत के साथ उस नज़र को पहचान रहे हैं। लेकिन ये कैफियत और हाल कब? जब ये हिस्सा सलामत होता है अफ़दात का। फिर जब मज़ीद इस पर आप बहस करेंगे तो बसारत के पहलुओं में बात आएगी, बसारत यही जो हम बात कर रहे हैं। लेकिन जो बात मैं तहकीकी कर रहा हूँ या बारीक कर रहा हूँ है वो भी देखना, लेकिन उसे बसारत नहीं कहेंगे, उसे बसीरत कहेंगे। और बसीरत जो है इसे जो जलाव मिलती है या हयात बख्शी जाती है उसका ताल्लुक ईमान से है। वहुवा युद्रिकुल अबसार, और वो निगाहों का इदराक कर सकता है। आप जब रमज़ान मुबारक के अहकामात पढ़ते हैं समझते हैं तो सिर्फ बात भूखे और प्यासे रहने की नहीं होती। अल्लाह करीम ने जो जो ज़राए इंसान को अता फरमाए हैं उन तमाम की हिफाजत की जो है वो ज़रूरत है। कुरान करीम बयान फरमाता है कि अल्लाह को तुम्हारी भूख और प्यास से गर्ज नहीं। फिर इसी तरह कुरान व हदीस में आँख और कान और ये जो ख्याल सोचना हर शय की तरफ तंबीह फरमाई है कि इसका ख्याल करें। वहुवा लतीफ़ुल हबीर, और वो बड़ा बारीक बीन बाखबर है, उसे कोई नहीं देख सकता लेकिन कोई शय उससे बईद नहीं है।
अब इस देखने में एक बहस और आ सकती है, क्योंकि हर एक की इस्तेदाद अपनी है, वो अपने अपने पहलुओं से सोचना शुरू कर देगा। जैसे आज अभी सूरज ग्रहण है तो कहने वालों ने तो यहाँ तक बहस की है कि जी इस सूरज ग्रहण के साथ जो है ये दुनिया का अख्तिताम हो जाएगा, क़यामत कायम हो जाएगी। ऐसा भी कहा जाता है कि इसके साथ बेशुमार तब्दीलियाँ जो हैं वो लाई जा सकती हैं। ऐसा भी कहा जाता है कि इसके साथ जो हैं तब्दीलियाँ, बेशुमार तब्दीलियाँ आएंगी। किसी के नज़दीक इसे मनहूस कलमा कहा गया, किसी के नज़दीक किसी अमल के उसके ख़ास उसके मकसद के हसूल के लिए इसे अहम कहा गया। इस देखने का जो मियार है वो फिर मेरी और आपकी जो इस्तेदाद है उसका उस पर नहीं। इस देखने का जो मियार है वो कुरान करीम है। हदूदो कयूद जितने भी अल्लाह करीम ने इंसान को हिसात अता फरमाई हैं उनका जो बरूए कार लाना है, जो गलत और सही की पहचान है, जो हदूद शरी हैं उसके अंदर है, उसके बाहर न मेरी पसंद की बात है न आपके पसंद की बात है। अब इसी पर जब हम बात करते हैं कि क्या क्या बोला जा रहा है और क्या क्या सूरज ग्रहण के मुतालिक सोचा जा रहा है, तो ज़ाहरी पहलुओं में एक मामला ऐसा है जो रोज़मर्रा के मामूलात में से नहीं है, एक गैर मामूली वाक़या है कि सूरज ग्रहण है। ये मामूल की ज़िंदगी नहीं है, ये एक गैर मामूली वाक़या है। फिर सूरज के, चांद के, इन सैरों के दुनिया पर एक असरात आते हैं जिसे आज जो जिद्दत है वो भी मानती है। मदोजदर से लेकर खाने पीने के जो फल हैं और जो मिठास है, इन सारे हिस्सों पर असरात आते हैं। जहाँ पहाड़ों की बुलंदियाँ हैं वहाँ सूरज की शुआ कैसे लगती है, जहाँ गहराई है ज़मीन में वहाँ उसके शुआ के असरात क्या हैं, सर्दी और गर्मी, ये सारी बहस में आप देखें तो जो बर्फिस्तान में सूरज चमक रहा है वही रेगिस्तान में भी चमक रहा है। असरात का, हालात का फ़र्क है। लेकिन जब बात अमूमी ज़िंदगी के हिस्सों से बढ़कर आगे आएगी, ज़रूरियाती ज़िंदगी से आगे आएगी, तो फिर जो नताइज या जो पहलू हमें समझने की ज़रूरत है वो हैं जो दीन इस्लाम बयान फरमा रहा है। अब इसी पर जब आप इसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजूर समझने की कोशिश करते हैं तो बुखारी शरीफ में एक वाक्या बयान फरमाया गया कि जब हज़रत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरजंद हज़रत इब्राहिम का विसाल मुबारक हुआ तो उस रोज़ सूरज ग्रहण, एक बात आम हुई कि हज़रत इब्राहिम के विसाल मुबारक के सबब सूरज को ग्रहण लग गया, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सूरज और चाँद का जो ग्रहण है इसका ताल्लुक किसी की मौत व हयात से नहीं है, ये अल्लाह की निशानियों में से निशानी है, और अगर ऐसा मौका आए तो सलात कसुफ पढ़े। कसुफ सूरज ग्रहण, और अस्तग़फ़ार तौबा की जाए, दुआ की जाए, सदका खैरात किया जाए, तकबीर कही जाए कि अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है, गैर मामूली है लेकिन अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है। और एक इजहार का पहलू भी अगर आप देखें तो मिलता है कि इस रबते में जो दायरा आ रहा है उस दायरे में एक मकाम ऐसा भी है दिन
लेकिन सूरज के सामने चांद आ गया। इसी तरह ज़मीन भी इस दायरे का हिस्सा बनती है, लेकिन इतना मरबूत निज़ाम है कि आज का जो सूरज ग्रहण है इससे अगला जो सूरज ग्रहण है इस तमाम दायरे की जो पैमाइश है वो साइंटिफिकली की जा सकती है। ये मालूम हो सकता है कि अगला ऐसी सूरत हाल कब पेश आए। इतना मरबूत निज़ाम। अब बात देखने देखने की आई। जिसने ज़ाती शऊर पर देखा उसने तरह तरह के वहम पाले, जिसने नूरी ईमान से देखा उसे फिर अल्लाह के हुज़ूर सजदा करने की तौफीक नसीब हो गई। तो बात सिर्फ देखने की नहीं, उन असूल ज़वाबत को देखना ज़रूरी है, समझना ज़रूरी है जो हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। वह व लतीफ़ुल हबीर, और वो बड़ा बारीक बीन और खबर है। उसकी मखलूक में ऐसी हस्तियाँ जो नज़र की कैफियत को देख रहे हैं, मखलूक में उन्हें अल्लाह ने क्या अज़मत अता फरमाई, ये पैमाने हमारे पास भाई नहीं है। लेकिन जब बात खालिक और मखलूक की आएगी तो ज़ात खालिक तो एक, तो जब उसकी मखलूक को इतनी बारीकी तक देखना नसीब है तो जो उसकी ज़ात है फिर उसके सामने बात कैसी होगी। हर शय हर लम्हे उसके हजूर हाजिर। मैं अगर यहाँ कुरान करीम से तफसीर बयान कर रहा हूँ, गुजारशात पेश कर रहा हूँ, आप तो नहीं जानते मेरे दिल का हाल क्या है। मेरे आवाज़ या लबो लहजे का जो ज़ेरो बम है इसके पीछे मेरी अपनी नीयत क्या, आप तो नहीं। वह लतीफ़ुल हबीर, बड़ा बारीक भी और हर खबर उसे, कोई शय उससे बईद नहीं है। एक लहजे को हम जो मामूलात इख्तियार करते हैं सारी ज़िंदगी, इसे सोच कर देखें कि सुबह से शाम तक जो जो मैंने सोचा या चलते फिरते जो जो सोच मेरे अंदर आई, या मुख्तलिफ मौजूआत या मुख्तलिफ लोगों को या मुख्तलिफ बातों पर या मुख्तलिफ वाक़ात पर जो सोच पैदा हुई, क्या ये सोच मैं अपनी माँ बाप से शेयर कर सकता हूँ, उनके सामने रख सकता हूँ, अपनी औलाद के सामने रख सकता हूँ, दोस्त अहबाब के सामने रख सकता हूँ। कितने ही पहलू ऐसे आ जाएंगे जहाँ ये एहसास गालिब आ जाएगा कि ऐसा नहीं कर सकते, कभी हमने सोचा कि वो हाल जिसे मैं अपने वालदैन के सामने नहीं रख सकता वो उससे खूब वाकिफ है जिसके हजूर मैंने जहाँ पेश होना है और हिसाब देना है। तो हजरत जी रहमतुल्लाह ताला अलैह का मैं एक बयान सुन रहा था, उसमें वो फरमा रहे थे कि हर अमल बल्कि हर लफ्ज़ जब बोलो तो ये ख्याल हो कि ये अमल और ये लफ्ज़ मेरे रू बरू आएगा रोज़े माशर के दिन। तो इस कैफियत के लिए ज़रूरी है कि ये जो अल्लाह करीम ने वजूद में जिस मकाम को बादशाहत दी है यहाँ ईमान गालिब आए। बड़े बड़े साहिबुल राय जिन्होंने दुनिया के भी मौजूआत पर बात की तो एक हतमी तौर पर बात नज़र आती है, एक मानी खेस, सारी सारी ज़िंदगी उन्होंने अल्लाह अल्लाह में बसर कर दी। क्या ये इतनी आम चीज़ थी? अपने मशायख का तजिया करें, उनके हालात ज़िंदगी सुने पढ़ें, अमूमी ज़िंदगी नहीं है, अमूमी ज़िंदगी के मामलात में भी उनके पहलू खसूसी मिलेंगे। एक इदराक और ज़हानत की कैफियत दुनियावी मामलात में भी नज़र आएगी। और अल्लाह करीम हमारे हाल पर रहम फरमाए। अक्सर जो देखने में आता है
कि जिसका शऊर अमूमी तौर पर दुनियावी उमूर में बेहतर होता है वो इस बुनत में लग जाता है कि दुनिया को मैंने बुनना है, ये तामीर मैंने करनी है, और जो कुछ मैं हासिल कर सकता हूँ वो अपने ज़ोर बाजू से कर सकता हूँ। लेकिन ये ऐसे अल्लाह के बरगोजीदा हस्तियाँ कि इन्हें अल्लाह करीम ने दुनियावी हिस्सों में भी ऐसा शऊर अता फरमाया कि किसी पहलू में भी इनके साथ अर्ज़ करके राय और रहनुमाई ली गई, बहुत अच्छी साबित हुई, नताइज बताते। लेकिन उन्होंने सारी ज़िंदगी जो अल्लाह अल्लाह की तरफ मबजूल हुए और फिर इसे इख्तियार किए, रखा क्या है? ये वो कुंजी है जिससे ये कफल जो दुनिया में बांध देता है खुल जाता है। लतीफ़ुल हबीर, मैं आपका हाल नहीं जानता, आप मेरे हाल नहीं जानते, तो बड़ा बारीक भी है, कोई शय उसकी शान कुदरत से बाहर नहीं, हर शय हमा वक्त हाजिर है। ये जो सीगे बोले जाते हैं ना कि माजी हाल मुस्तकबिल, ये मखलूक में है, ये माजी हाल मुस्तकबिल वजूद ना रखे अगर वो इन्हें वजूद ना अता फरमाए, उसके हजूर हर शय हर लम्हा हाजिर है। तो हमारे लिए जो आज की हमारी मेरी गुजारशात हैं, इसमें अगर मैं इसे सम अप करूँ, समेटूँ, तो जो सबक है वो ये है कि खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए अल्लाह अल्लाह की जाए, और अपनी जो इस्तादाद अक्लो खिर्द हम समझ रहे हैं अल्लाह और उसके हबीब के फरमान तक पहुँचने के लिए ये इस्तादाद इस्तेमाल की जाए, और उसके बाद ज़िंदगी बायने ही नीयत की गहराइयों तक ऐसे गुजारने की कोशिश रहे कि जो अल्लाह की पसंदीदा पहलू हैं और दुनिया की जो रवानी है इसमें या इसकी बुनत में हमारा कमाल नहीं है, हम नहीं थे तो ये थी, हम नहीं होंगे तो जब तक अल्लाह को मंजूर है ये होगी। तो अक्लमंदी ये है कि मकसद तख्लीक को समझकर उसके हसूल के ज़राए यानी दीन इस्लाम कुरान और सुन्नत उसे समझें, इख्तियार करें, और इसी काविश में ज़िंदगी बसर हो जाए। ये जो लफ्ज़ मैंने कोशिश या काविश कहा है ये मैंने अपनी कमज़ोरी के बिना पर कहा है, हतमी बात नहीं कर सकता, हमारी तरफ से खालिस कोशिश हो, ये अल्लाह का करम है कि उसकी तौफीक से वो जामे हो जाए, उसकी तौफीक से ऐसी हो कि जिसे वो शर्फ़ कबूलियत अता फरमा ले उसका करम और एहसान हो, क्योंकि उसकी शान के मुताबिक तो ना होगी। मेरा अमल, मेरी जो कैफियत हाल इस्तादाद उस सारे के मुताबिक हो, लेकिन उसी सजदे को जब दूसरी तरफ खालिक के हुजूर देखेंगे तो अल्लाह की तो शान, तो मेरा सजदा कहाँ काबिल हो सकता। लेकिन मैं एक जहद मुसलसल के तौर पर अपनी ज़िंदगी को उसकी खुशनूदी के लिए अपने तई खालिश होकर गुजारने की कोशिश तो मैं कर सकता हूँ। तो यही मेरे और आपके पास इख्तियार है, अल्लाह करीम तौफीक अता फरमाए कि हम कमी बेशियों से इज्तनाब में आएँ, हकूक़ के फ़राइज़ को देखें, ज़िंदगी के मराहिल हैं, बचपन है फिर लड़कपन है, नौजवानी जवानी, बच्चे का ज़ोर टांगों में होता है, आप देखेंगे कि जो चल नहीं सकता वो बच्चा भी ऐसे टांगे ला, सारा ज़ोर उसका टांगों में होता है। फिर नौजवान की जब बात आती है तो हर बात पर वो अपने सीने पर हाथ मारता है, वो कहता है मैं ये मानूंगा, नहीं मैं ये करूँगा, मुराद उसका सारा ज़ोर सीने में। और जब ज़ईफ़ी आती है तो भले को बात किसी के पले पड़े न पड़े,
इंसान कलाम पर यानी ज़बान में ज़ोर आ जाता है। तो इतनी सारी ज़िंदगी है, टांगों की हरकत से शुरू हुई, ज़बान के ज़ोर पर ख़त्म होगी, अगर इतनी ज़िंदगी है तो ये कुव्वत जिसकी दी हुई है उसी के हुक्म के तहत इस्तेमाल हो जाए। अल्लाह करीम मेरा और आपका हामी और नासिर हो। वाखर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिही व सहबी। अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद नबिय्यिल उम्मी व आलिही व सहबी व बारिक। اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم صل على محمد النبي وآله وصحبه وبارك وسلم وصلى الله تعالى على خير خلقه وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا رب العالمين.